आज हम बना लेते हैं चीज़ी ब्रेड ऑमलेट सैंडविच, जो कि बहुत टेस्टी और आसान रेसिपी है। ये बच्चों के साथ बड़ों को भी पसंद आएगी क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही मजेदार होता है। सबसे पहले हम एक बाउल में 3 अंडे तोड़ेंगे, फिर उसमें आधा चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर एक पैन में 1 चम्मच बटर स्प्रेड करेंगे और 2 ब्रेड को टोस्ट कर लेंगे। फिर एक गरम पैन में एग मिक्स डालेंगे। अब टोस्ट ब्रेड को ऑमलेट के ऊपर प्लेस करेंगे। फिर एक ब्रेड पे सॉस और एक ब्रेड पे मस्टर्ड मायो या तंदूरी मायो स्प्रेड करें। ऑमलेट को साइड से फोल्ड कर देंगे और 2 चीज स्लाइसेस रखेंगे। फिर फोल्ड करें और थोड़ा बटर लगा के पका लें और बस एंजॉय करें चीज ब्रेड ऑमलेट सैंडविच। जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज कर रही हूँ उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और भी मजेदार रेसिपीज के लिए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें।